आप इस प्रोडक्ट को बैचलर्स को सेल करके बढ़िया मुनाफा कमा सकते हो, क्योंकि वोकुसी रीसेलिंग आपके रीसेलिंग के बिजनेस के लिए लेके आ गया हैंड हेल्ड वैक्यूम क्लीनर, जो आपको मिलने वाला है मात्र 239 रुपीज के अफोर्डेबल प्राइस पॉइंट पे। आप इस प्रोडक्ट को आराम से 600 रुपए में रीसेल करके बढ़िया मुनाफा कमा सकते हो। ये डिजाइन किया गया है वन बटन ऑपरेशन के साथ, ये ना बहुत ही पोर्टेबल डिजाइन के साथ आता है। मिनी वैक्यूम इसमें दिया गया है, लेकिन इसका सक्शन है ना बहुत ही ज्यादा पावरफुल है और इसके ब्रशेस भी बहुत ज्यादा डेंस है, जिससे ना हर एक कचरा साफ हो जाएगा। साथ ही साथ है ना इसका लेंथ रहने वाला प्रोडक्ट का 10.6 सेंटीमीटर। अगर आपको भी इसका रीसेलिंग करके पैसा कमाना है तो विजिट कीजिए वोकुसी रीसेलिंग।